तो आज हम करने वाले हैं इस बॉट हेडफोन्स की अनबॉक्सिंग। तो देख लो भाई, ये हमें पड़े 1200 रुपये के। तो शुरू करते हैं वीडियो को। देखते हैं इसके क्या क्या न्यू न्यू फीचर्स है। कहाँ से ओपन होता है भाई? यहाँ से होता है ना भाई, फटाक से करना पड़ेगा नहीं तो वीडियो बंद हो जाएगा। देखो इस केस में आते हैं तो करते हैं आपके सामने अनबॉक्सिंग। ये है भाई, देखो ये मैंने निकालते हैं इसकी लाइट शुरू होगी। देखो ये इस तरीके होते हैं, इस तरीके। और इसकी जो ये नीचे वाली ये रहती है ना रॉड, इसको एक बार क्लिक करने पे गाना बंद चालू होता है और 2 बार क्लिक करने पे फ़ोन उठा भी सकते और बंद भी कर सकते। कैसे लगे हेडफोन्स आपको? अभी चलते हैं। इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो। बंद होगा वीडियो।